Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ کا ایسا تقوی اختیار کرو جیسا اس کے تقوی کا حق ہے اور ہرگز نہ مرو مگر اس حالت میں کہ تم پورے حرم گزار ہو. اس آیت میں ایک حقیقی مومن کی حالت بیان کی گئی ہے کہ ایک حقیقی مومن کو تقوی کی تمام شرائط کو پورا کرنے والا ہونا چاہیے اور تقوی کا حق یا اس کی تمام شرائط کیا ہیں اس کی جو وضاحت ہمیں قرآن کریم سے ملتی ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کے تمام حقوق اور بندوں کے تمام حقوق کا خیال رکھنا، ہر قسم کی نیکی کو بجا لانے کے لیے تیار رہنا، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو زندگی کے آخری لمحات تک بجا لانے کی کوشش کرنا. اللہ اور رسول نے جو حکم دیے ہیں، جو باتیں کہی ہیں، جو پیشگوئیاں کی ہیں، ان پر ایمان لانا اور ان پر یقین کامل رکھنا اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کرنا. صرف مسلمان کا نام اپنے ساتھ لگانا یا اپنے آپ کو مسلمان کہنا ایمان لانے والوں میں شمار نہیں کرواتا، بلکہ یہ عمل ہے اور مسلسل عمل ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل ہے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر چلنا ہے، جو تقویٰ کی شرائط کو پورا کرنے والا بنا سکتا ہے. اور حقیقی مسلمان بھی وہی کہلاتا ہے جو یہ عمل کرنے والا ہو. پس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پہلے مذاہب اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے نکل گئے کیونکہ انہوں نے ان باتوں کا خیال نہیں رکھا. اگر تم نے بھی تقویٰ کا خیال نہ رکھا، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر توجہ نہ دی، اپنے فرائض کی ادائیگی پر غور نہ کیا، تو تم بھی ایسے لوگوں میں شمار ہو گئے جو خدا تعالیٰ کی سزا کے مورد بنے، اور تمہاری موت بھی ایسی موت ہوگی جو نیک اعمال بجا نہ لانے والوں کی موت ہوتی ہے. مسلمان ہونا کامل فرمانبرداری چاہتا ہے. بس ایک مسلمان کو ان باتوں کو اپنے مد نظر رکھنا چاہیے. ایک حقیقی مومن کو خدا کا خوف ہمیشہ رہنا چاہیے اور ان باتوں کی تلاش رہنی چاہیے
जो खुदा ताला का फरमा बरदार बनाए हकीकी मुसलमान बनाए। इसके लिए खा दुनियावी नुकसान उठाना पड़े तो एक हकीकी मुसलमान को इसकी कुछ भी परवाह नहीं करनी चाहिए। माँ बाप अजीज़ रिश्तेदार मुआशरा लीडर सियासी लीडर मजहबी लीडर गरज के कोई भी हो एक हकीकी मुसलमान को अल्लाह ताला के अहकाम के समझने और इस पर अमल करने से दूर करने वाला नहीं होना चाहिए। हर शख्स ने खुदा ताला के हजूर हाजिर होकर अपना हिसाब खुद देना। कोई सियासी लीडर कोई अजीज़ कोई मौलवी किसी को बचाने वाला नहीं होगा। कोई पीर कोई गद्दी नशीन किसी का बोझ नहीं उठा सकता। बस अल्लाह ताला के अहकामात को समझना उसके निशानात को देखकर उन पर गौर करना उसके रसूल ने जो तकवा के रास्ते बताए हैं उन पर चलना ज़ुल्मों और ज़्यादतियों से अपने आप को ज़्यादतियों में अपने आप को शामिल होने से बचाना इस्लाम की हकीकी रूह को समझना और इस पर अमल करना ये है एक हकीकी मुसलमान की हालत। वरना ईमान लाने का दावा सिर्फ दावा है जो तकवा से खाली है जो अल्लाह ताला के अहकामात से दूर है। और जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में दूसरी जगह फरमाया है कि ऐसे तकवा से आरी लोगों की ना इबादतें कबूल होती हैं ना कुर्बानियाँ बल्कि ज़ाहरी नमाजियों पर नमाजें भी खुदा ताला का कुर्ब दिलाने के बजाय हलाकत का मुझे बन जाती हैं। और जो खुदा ताला के फरमाबरदार होते हैं उसके अहकामात पर अमल करने वाले होते हैं उसकी रज़ा की खातिर हर काम बजा लाने वाले होते हैं उनके दुश्मनों का भी खुदा ताला दुश्मन हो जाता है और उनके दोस्तों का दोस्त होता है। वो अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर जो भी काम करते हैं अल्लाह ताला उसमें बरकत डालता है उनको कामयाबियाँ अता फरमाता है। बस खुशकिस्मत हैं वो मुसलमान जो इस कोशिश में रहते हैं कि जब मौत आए तो ऐसी हालत में आए कि खुदा ताला के फरमाबरदार और हकीकी मुसलमान बनने की कोशिश हो। हम अहमदियों के लिए तो ये रसीयत है ही और हमें इसी कोशिश में लगे रहना चाहिए कि जब अल्लाह ताला ने अपना फ़ज़ल फरमाते हुए ज़माने के इमाम और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक़ सादिक़ को मानने की तौफीक अता फरमाई है अल्लाह ताला के इस इरशाद पर अमल करने की तौफीक अता फरमाई है कि आखरीन में जो इस्लाम की नशत सानिया के लिए नबी मबूस होगा उसे मान लेना और हमने मान लिया तो अपनी हालतों को अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक बनाना और ढालना और इस पर कायम रहना हमारी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। इसके लिए हमें कोशिश करते रहना चाहिए। हमने ये ज़िम्मेदारी अदा करनी है हर अहमदी को ये सामने रखना चाहिए। लेकिन जैसा कि मैं मेरे बाज़ अल्फाज और बाज़ फ़िक्रों से ज़ाहिर हो रहा होगा कि मैं आमतुल मुस्लिमीन को भी इस हवाले से तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। जब मैंने सियासी लीडरों या मौलवियों का हवाला दिया तो ये उनके लिए था। अल्लाह ताला के फजल से MTA के ज़रिए एक तबका ऐसा है जो हमारे प्रोग्राम देखता और सुनता है और इसका इजहार भी होता रहता है। उन तक जमात अहमदिया का पैगाम पहुंच रहा है बस इस हवाले से भी मैं उन तक भी पैगाम पहुंचाना चाहता हूं
जो लोग ये सुनते हैं और देखते हैं, गुज़श्ता दिनों मुझे पाकिस्तान से ही एक ख़त आया और इस तरह के बज़ दफ़ा आते रहते हैं। चंद दोस्त जो गैर जमात हैं इकट्ठे बैठकर एमटीए देखते हैं या उन्होंने अहमदीत का कुछ मुतालिया किया है, वो लिखते हैं कि हमें यकीन है कि तमाम बातें जो आप करते हैं ये सुनकर और ज़माने के तमाम हालात देखकर कि हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम सच्चे हैं और जमात अहमदिया हक़ पर है। हमारी नेक तमन्नाएँ आपके साथ हैं, लेकिन हम में माशरे का और मौलवी का ख़ास तौर पर मुकाबला करने की ज़रूरत नहीं है, हमें बुज़दिल समझ लें। इसलिए हमारी तमाम हमदर्दियों के बावजूद, हमारी ख्वाहिश के बावजूद, हम जमात में इस खौफ से शामिल नहीं हो सकते। इसी तरह एक शख्स ने अपने गैर जमात दूसरे दोस्त को कहा कि अगर ये जमात सच्ची हुई तो हमें फिर खुदा के अज़ाब से भी डरना चाहिए, जो सच्चों के लिए अल्लाह ताला ने डराया है। जिससे बस ऐसे लोगों को भी याद रखना चाहिए कि अल्लाह ताला तकवा पर चलने का इरशाद फरमा रहा है। जमात अहमदिया सच्ची है और यकीनन है, उसकी सच्चाई पर खुदा ताला की 124 साल फैली शहादत ही आंखें खोलने के लिए काफ़ी है और होनी चाहिए, बावजूद मुनज़्ज़म मुखालफतों के जो हुकूमतों की तरफ से भी की गई और की जा रही हैं, बावजूद उलमा के फतवों से, उन उलमा के फतवों से जो सच्चाई से हटे हुए हैं। बाज़ मुल्कों में, ख़ास तौर पर पाकिस्तान में, उनके कहने की वजह से मुजालम उठाए जा रहे हैं, बावजूद अहमदियों पर मुजालम उठाए जाने के, उनके मालों को लूटने के, अगवा और कत्ल करने के, घरों को जलाने के, मुलाजमतों से बरतरफ करने के, बच्चों और को स्कूलों और कॉलेजों में टॉर्चर देने और उन्हें पढ़ाई से रोकने के, ये लोग न सिर्फ अपने ईमान पर कायम हैं बल्कि पहले से बढ़कर कुर्बानियों के लिए तैयार हैं। बस ये काफ़ी सबूत होना चाहिए अहमदियत की सच्चाई का, ईमान का, और जमात फिर तरक्की भी कर रही है सारी रोकों के बावजूद। बस एक दुनियावी लिहाज से कमज़ोर जमात की ये तरक्की इस वजह से है कि वो खुदा जो नेमुल मौला व नेमुल नसीर है हमारे साथ है, और यही खुदा ताला ने मोमिनों की निशानी बताई है कि खुदा ताला की तादाद और नुसरत उनके शामिल हाल रहती हैं। अब अगर इंसाफ की नज़र से देखें तो इस्लाम की खिदमत के नाम पर जो भी तंजीमें बनी हुई हैं और अपनी तरफ से जो जिहादी कार्रवाइयाँ भी कर रही हैं, उनका नतीजा सवाए इस्लाम की बदनामी के और कुछ नहीं। और फिर अल्लाह ताला तो फरमाता है कि मैं अपने रास्ते में जहाद के लिए निकलने वालों को कामयाब करता हूँ, उन कामयाबियाँ अता फरमाता हूँ। कौन सी कामयाबी है जो इन्होंने हासिल की है? मुसलमान ही मुसलमान को कत्ल कर रहा है, असला है तो वो बड़ी ताकतों से लिया जा रहा है। मुसलमानों के पास तो अपनी ना कोई फैक्ट्रियां हैं, ना असलह खाने हैं या इसके कारखाने हैं। अब शाम में भी जो कुछ हो रहा है, वहाँ की हुकूमत मुखालिफ जो लोग हैं या ग्रुप है या मुख्तलिफ किस्म के ग्रोह हैं जो इकट्ठे हो गए हैं, उनका मगरबी दुनिया से यही मुतालबा है। वो यही कह रहे हैं कि अगर तुम हुकूमत का तख्ता उलटना चाहते हो तो हमें असलह दो। अब ये असलह हुकूमत का भी और हुकूमत
مخالف گروہوں کا بھی، کسی کے خلاف جو بھی استعمال ہو رہا ہے دونوں میں سے، یہ کون لوگ ہیں جن کے خلاف استعمال ہو رہا ہے؟ صرف مسلمانوں کے خلاف استعمال ہو رہا ہے. تقویٰ نہ حکومت میں ہے اور نہ دوسرے گروہ میں. اللہ تعالیٰ کے احکامات کی فرما برداری نہ ایک گروہ میں ہے نہ دوسرے میں. بس یہ دونوں طرف سے تقویٰ سے عاری لوگ ہیں اور یہی دین سے دور ہٹنے والے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو رد کرنے والے لوگ ہیں. امیر تیمور ایک مسلمان حکمران گزرا ہے جو معمولی حیثیت سے اٹھا اور دنیا کے بہت بڑے وسیع علاقے میں اس کی حکومت قائم ہوئی. وہ کہتا ہے کہ جب بھی میں دیکھتا ہوں، جب جنگوں کے لیے میں نکلتا ہوں یا کسی بھی ملک پہ حملہ کیا تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ مسلمان بادشاہ جو وہاں ہیں وہ عوام کا حق ادا کر رہے ہیں یا نہیں. اور یا دین پر قائم ہے کہ نہیں. اگر عوام کا حق نہیں ادا کر رہے نہ ہی وہ دین پر قائم ہے اور ظلم و بربریت ان ملکوں میں پھیلی ہوئی ہے تو میں انہیں پھر ان پر حملہ کرتا ہوں، ان کے زیر کر لیتا ہوں اور پھر وہاں ایسا نظام جاری کرتا ہوں جو اسلامی نظام ہو. اس وجہ سے جو مجھے کامیابیاں حاصل ہوتی ہیں وہ خدا تعالیٰ کی اس مدد تائید کی وجہ سے ہوتی ہیں. تو بہرحال جس طرح وہ بیان کرتا ہے اس کی بہت سی پالیسیاں انصاف پر مبنی ہیں تھیں، جس کی وجہ سے وہ کامیابیاں حاصل کرتا رہا. شاید اس زمانے کے بادشاہوں میں بعض ظلم بھی اس سے ثابت ہوتے ہیں، لیکن لگتا یہ ہے کہ اس زمانے کے بادشاہوں میں سب سے بہتر وہ تھا، تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی مدد فرماتا رہا. ایک اصول اس نے بتایا اپنا کہ حکومت کرنے کے لیے انصاف، حکمت، دانائی، غریبوں کا بھی خیال رکھنا، عوام کا خیال رکھنا، حکومت کے کرندوں کا بھی خیال رکھنا، جہاں حملہ کیا ہے جن ملکوں پر زیر کیا ہے ان کے عوام کا بھی حق ادا کرنا، ظلم نہ کرنا. یہ اگر کسی چیز کے 9-10 حصے بنائے جائیں تو کہتا ہے میری کامیابی کے 9 حصے ان چیزوں پر مشتمل ہیں اور 1 حصہ صرف تلوار کا ہے. اب اگر ہم ہر اسلامی ملک میں جھانک کر دیکھیں تو ان میں صرف اپنے مفادات نظر آتے ہیں، رعایا اور عوام کی کوئی فکر نہیں کسی کو، صرف اپنے تخت اور اپنی حکومت کی فکر ہے. علماء ہیں تو وہ اپنا کام چھوڑ کر مسلمانوں کی دینی تربیت کرنے کے بجائے اقتدار کی دوڑ میں پڑے ہوئے ہیں، یا پھر کچھ ایسے ہیں جو اسلام کے نام پر دہشت گرد تنظیموں کو چلا رہے ہیں یا ان کی مدد کر رہے ہیں. دینی مدرسوں میں جہاد کے نام پر بچوں کی عسکری تربیت کی جاتی ہے، اسلحے کے استعمال اور دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے والے بم بنانے کے لیے طریقے سکھائے جاتے ہیں، اور یہ سب کچھ استعمال کس کے خلاف ہونا ہے؟ مسلمانوں کے. مسلمان مسلمان کے خون کا پیاسا ہوا ہوا ہے. اسلام جو امن اور محبت کا مذہب ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ امن، حفاظت اور تکلیفوں اور مشکلات سے نکالنے والا، آج اس مذہب کو ان لوگوں نے اس قدر بدنام کر دیا ہے کہ دنیا میں کہیں بھی کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہو تو پہلے مسلمان تنظیموں کو نام لیا جاتا ہے، اور اکثر تنظیمیں
اس کو قبول بھی کر لیتی ہیں, اور قبول نہ بھی کریں تب بھی ان پر ہی شک جاتا ہے. گزشتہ دنوں امریکہ میں جو میراتھن ہو رہی تھی, دوڑ رہے تھے کھلاڑی, ان کے جو وہاں دو بم دھماکے ہوئے ہیں, جو ظلم ہوا ہے, تو فوراً یہ لوگ جو اسلام مخالف ہیں, اسلام کو بدنام کرنے کے لیے جو تیار رہتے ہیں, انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ مسلمانوں نے یہ کیا ہوگا. کسی تنظیم کا نام نہیں لیتے, وہ تو مسلمانوں کا بحثیت مجموعی کہتے ہیں. وہ تو شکر ہے کہ اس دفعہ ان تنظیموں کی طرف سے بھی انکار کیا گیا ہے کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں, لیکن اگر صرف یہی بیان دیتے تو کافی تھا. لیکن کیونکہ تقوی اور اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری اور اطاعت, اس کے احکامات پر عمل کرنے سے یہ لوگ آ رہی ہیں, اس سے دور ہٹے ہوئے ہیں, اس لیے ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ ہم نے کیا تو نہیں, لیکن جس نے بھی کیا ہے اس نے بہت اچھا کیا اور ہم اس کی حمایت کرتے ہیں. تو ان نہیتوں پر حملہ کر کے جو دنیا سے جمع ہوئے ہوئے تھے, کیا ملا؟ یا ان حمایت کرنے والوں کو اس سے کیا حاصل ہوگا؟ ایک طرف تو یہ دعویٰ ہے کہ ہم سے زیادہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی اور کو محبت نہیں ہے, اور دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے اور تعلیم کے خلاف باتیں کی جاتی ہیں. محبت کرنے والے تو محبوب کی چھوٹی سے چھوٹی بات کو بھی اہمیت دیتے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو جنگ میں بھی معصوموں, بچوں, عورتوں, بوڑھوں, راہبوں کو نقصان پہنچانے سے منع کیا ہے. اور قرآن کریم نے تو خاص طور پر ہر مذہب کی حفاظت کی ہے جنگ کی اجازت دے کر. کجا یہ کہ جنگ کے بغیر کئی جانوں کو تلف کر دیا, کئی لوگوں کو ان کے آزار سے محروم کر دیا, بہت سارے لوگ جو بچے ہیں ان کے بھی کسی کا بازو کاٹنا پڑا, کسی کی ٹانگ کاٹنی پڑی. اس لیے ایک اخبار میں امریکن نے, لکھنے والے جرنلسٹ نے یا کالم لکھنے والا تھا شاید, انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ اس کا صرف ایک علاج ہے کہ تمام مسلمانوں کو قتل کر دو. یہ جرأت غیر مسلموں میں کیوں پیدا ہو رہی ہے؟ اس کو ہوا خود مسلمان دے رہے ہیں. جہاں مغرب میں تو اکا دکا یہ واقعہ ہوتا ہے, اس کے بعد باتیں سننی پڑتی ہیں, اسلامی ممالک میں تو بے چینی تقریباً 70% ممالک میں ہے اور روز کا معمول ہے. پاکستان میں دیکھ لیں, افغانستان میں دیکھ لیں, مصر میں دیکھ لیں, شام میں دیکھ لیں, لیبیا میں دیکھ لیں, صومالیہ میں دیکھ لیں, سوڈان میں دیکھ لیں, الجزائر میں دیکھ لیں, ہر جگہ مسلمان مسلمان کو قتل کر رہا ہے, اور ظلم یہ ہے کہ مذہب کے نام پر کر رہا ہے. اگر ظلم کرنے ہی ہیں تو کم از کم مذہب کے نام پہ تو نہ کریں, اس قتل و غارت کو جہاد کا نام تو نہ دو. جن اسلامی ملکوں میں کھل کر دہشت گردی نہیں ہے تو وہاں کے عوام کے حق ادا نہیں کیے جا رہے, انصاف وہاں نہیں ہے, غریب غریب تر ہو رہا ہے اور امیر امیر تر ہوتا چلا جا رہا ہے. اب سعودی عرب میں جو تیل کی دولت سے مالا مال ملک ہے, بڑا امیر ملک کہا جاتا ہے, وہاں بھی غریب لوگ ہیں, غریب بیوائیں, یتیم بچے دو وقت کی روٹی کو ترستے ہیں. کہنے کو تو اسلام کے نام پر عورت کو گھر سے باہر نکلنے پر پابندی ہے, کام کرنے پر پابندی لگائی ہوئی ہے ان لوگوں نے, لیکن اس کی ضرورت کا خیال بھی حکومت کو جو رکھنا چاہیے تھا وہ نہیں رکھا جاتا. جو راشن مقرر کیا ہے, اگر کیا بھی گیا ہے تو وہ بھی اتنا تھوڑا ہے کہ پیٹ نہیں بھر سکتا کسی کا. بادشاہوں کے اپنے محلوں میں تو دیواروں پر بھی سونے کے پانی پھرے ہوئے ہیں, تیل کی دولت کا بے انتہا سے فائدہ اٹھایا جا رہا ہے, لٹایا جا رہا ہے,
और रियाया जो है भूखी मर रही है। कुछ अर्से हुआ टीवी पर एक प्रोग्राम आया था, डॉक्यूमेंट्री दिखाई गई थी, जिसमें ये हकायक बयान हुए थे किस तरह उनसे सलूक किया जाता है, किस तरह कैसी हालत में वो रहते हैं लोग। इसी तरह दूसरे इस्लामी ममालिक का हाल है, बेचैनी और बेइंसाफी, ज़ुल्म व तअद्दी, हुकूमत का हक अदा न करना, यानी जो उसका उसके ज़िम्मे रियाया का हक है। और इसी तरह अवाम जो हैं वो भी अपनी ज़िम्मेदारियों को अदा नहीं करते, और जब अवाम को मौका मिले तो उनकी तरफ से भी ज़ुल्म का इजहार होता है। ये सब तकवा से दूरी और अल्लाह ताला की फरमाबरदारी से अपने आप को बाहर निकालना। कहने को तो कहते हैं कि इस्लाम की तालीम कामिल और मुकम्मल तालीम है, और यकीनन है, लेकिन इनकी ये बात कि इस वजह से हमें अब किसी मुजद्दद की ज़रूरत नहीं है, किसी मसीह व महदी की ज़रूरत नहीं है, किसी नबी की ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ें गलत हैं। कतअ नज़र इसके कि खुदा ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई है कि इस ज़माने में ज़माने की इस्लाह के लिए अल्लाह ताला की तरफ से ऐसा शख्स मबूस होगा। खुद ज़माने के हालात भी पुकार पुकार कर कह रहे हैं कि मुसलमान तालीम को भुला चुके हैं, मसाजिद तो हैं लेकिन उलमा ने उन्हें सियासी उखाड़े बना लिया है। कुरान करीम तो है लेकिन वो भी सिर्फ खूबसूरत अलमारियों में सजावट की ज़ीनत बना हुआ है। उलमा अपनी मर्ज़ी की तफसीरें करके अवाम को, आमतुल मुस्लिमीन को गलत रास्तों पर चला रहे हैं। बस ये कहना बिल्कुल गलत है कि ज़रूरत नहीं है, खुदा ताला के तरफ से भेजे हुए की ज़रूरत है। और ये पेशगोई आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी कि ज़रूरत होगी, बस ये उलमा किसी तरह भी इसका इनकार नहीं कर सकते, या अगर करते हैं तो झूठ बोलते हैं, गलत कहते हैं। अवाम उन्नास को इस पर गौर करना चाहिए, ये ज़रूरत है और यकीनन है कि कोई शख्स खुदा ताला की तरफ से मबूस होकर आए और मुसलमानों के इस बिगाड़ की भी इसलाह करे, और इस्लाम की का जो गलत तसव्वुर गैर मुस्लिम दुनिया में कायम हो चुका है उसको ज़ायल करके इस्लाम की खूबसूरत तालीम को दुनिया में बिठाए और दुनिया को आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे तले लाए। अवाम को इन उलमा ने नबी की बहस में उलझा कर अपने मकसद पूरे करने शुरू किए हुए हैं। जो खुदा ताला ने और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आने वाले मसीह माऊद और मेहदी माऊद को नबी के नाम से पुकारा है, तो फिर किसी और का क्या हक बनता है कि अपनी तशरीहें करके उसके और उसके मानने वालों के ख़िलाफ़ ज़ुल्म व तअद्दी का बाज़ार गर्म करें। जैसा कि मैंने कहा, खुद दुनिया के हालात इस बात की गवाही दे रहे हैं के बावजूद कुरान करीम के अपनी असली हालत में मौजूद होने के हमारी दीनी रूहानी अखलाकी हालत जो है वो अमून मुसलमानों की गिर रही है, तकवा ख़त्म हो गया है। अल्लाह ताला के हुक्मों की इताअत और फरमाबरदारी से मुसलमानों की अक्सरियत बाहर निकल चुकी है। बस सोचने वाली बात है कि इन हालात में कोई ऐसा तरीक होना चाहिए जो इस्लाह पैदा करे, कोई ऐसा शख्स हो जो इस्लाम की तालीम की रूह को समझे और आगे मुसलमानों में जारी करे। हम अहमदी तो अल्लाह ताला के फज़ल से खुश नसीब हैं, कहते हैं कि वो शख्स अल्लाह ताला ने अपने वादे के मुताबिक और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयों के मुताबिक 14वीं सदी में भेज दिया। वो अल्लाह ताला की रहनुमाई में कुरान करीम के इल्म और इरफान के खज़ाइन को
وضاحت سے اپنی کتب میں بیان کر کے حق و باطل کے فرق کو ظاہر کر کے اسلام کی برتری دنیا کے تمام ادیان پر ثابت کر کے دشمنوں کو کھلے چیلنج دے کر اور اپنے ساتھ خدا تعالیٰ کی تائیدات کی مہر ثبت کر کے دشمنوں کے منہ بند کر کے ایک لمبا عرصہ زندگی گزار کر خدا تعالیٰ کے حضور حاضر ہو گیا اور اپنے پیچھے خدا تعالیٰ کی تائیدات سے تا قیامت جاری رہنے والا سلسلہ چھوڑ گیا جو ترقی کی راہوں پر آگے سے آگے اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عرضی و سماوی تائیدات جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں مختلف آفات کی صورت میں بھی ظاہر ہوئیں، ان کا سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ کیا اہل پاکستان کے لیے اور عامۃ المسلمین کے لیے یہ زلزلے، یہ آفات، یہ سیلاب، یہ دنیا میں مسلمانوں کی بے وقوتی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ اور گزشتہ دنوں جو زلزلہ آیا وہ صرف ایک ملک میں نہیں تھا، اس کو پاکستان میں بھی اس کا اثر نقصان ہوا، ایران میں بھی ہوا، افغانستان میں، شرق اوسط کے ممالک میں، بلکہ انڈونیشیا تک چلا گیا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی جو تقدیر چل رہی ہے اس پر مسلمانوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے، توبہ کی ضرورت ہے، استغفار کی ضرورت ہے، نام نہاد علماء سے ڈرنے کے بجائے انہیں آئینہ دکھانے کی ضرورت ہے کہ کیوں ہمیں اسلام کی تعلیم کے خلاف باتیں بتاتے ہو، کہیں ایک واقعہ بھی ایسا بیان کر دیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں سے کہ آپ نے ایسا کیا جو یہ تعلیم دیتے ہیں، یا ایسی تعلیم دی جو آج کل کے علماء دے رہے ہیں۔ بس یہ اسلام جو علماء ہمیں بتاتے ہیں وہ اسلام نہیں ہے جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے اسلام کی تعریف تو محبت، پیار، امن، سلامتی اور تکلیفوں کو دور کرنا ہے، نہ کہ اسلام کے نام پر اپنے ذاتی مفادات کی خاطر ان تکلیفوں کو اور زیادہ کرنا۔ بس ہر مسلمان کا فرض ہے کہ تقویٰ کو تلاش کر کے اس پر قدم مارنے کی کوشش کرے، اپنی موت کو سامنے رکھے، جس کا کوئی بھی وقت ہو سکتا ہے، کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میری اتنی زندگی ہے، اور وہ عمل کرے جو خدا تعالیٰ کا حق بھی ادا کرنے والے ہوں اور اس کے بندوں کا حق بھی ادا کرنے والے ہوں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بعض اقتباسات پیش کرتا ہوں جن سے آپ کی اہمیت اور مسلمانوں کو آپ کے ماننے کی ضرورت واضح ہو جاتی ہے، اور اگر یہ نہیں تو پھر یہ اللہ تعالیٰ کی تقدیر ہے کہ ترقی وہی لوگ کریں گے جو سچے دل سے عمل کرتے ہوئے مسیح موعود علیہ السلام کو مانیں گے۔ آپ فرماتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ مسلمانوں کے دلوں میں جو خدا تعالیٰ کی بجائے دنیا کے بت کو عظمت دی گئی ہے، اس کی امانی اور امیدوں کو رکھا گیا ہے، مقدمات، صلح، جو کچھ ہے وہ دنیا کے لیے ہے، اس بت کو پاش پاش کیا جاوے اور اللہ تعالیٰ کی عظمت اور جبروت ان کے دلوں میں قائم ہو اور ایمان کا شجر تازہ بتازہ پھل دے۔ اس وقت درخت کی صورت ہے مگر اصل درخت نہیں، کیونکہ اصل درخت کے لیے تو فرمایا، علم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلہ ثابت وفرعها فی السماء تؤتی اکلہا کل حین بإذن ربها۔ یعنی کیا تو نے نہیں دیکھا کہ کیوں کر بیان کی اللہ نے مثال، یعنی مثال دین کامل کی، کہ وہ بات درخت پاکیزہ کی مانند ہے جس کی جڑ ثابت ہو اور جس کی شاخیں آسمان میں ہوں اور وہ ہر وقت اپنا پھل اپنے پروردگار کے حکم سے دیتا ہے۔ اصلحہ ثابتن سے یہ مراد ہے کہ اصول ایمانیہ اس کے ثابت اور محقق ہوں اور یقین کامل کے درجے تک پہنچے ہوئے ہوں اور وہ ہر وقت اپنا پھل دیتا رہے،
किसी वक्त खुश्क दरख्त की तरह ना हो, मगर बताओ कि क्या अब ये हालत है। बहुत से लोग तो कह तो देते हैं कि ज़रूरत ही क्या है, इस उस बीमार की कैसी नादानी है जो ये कहे कि तबीब की हाजत ही क्या है। वो अगर तबीब से मुस्तगनी है और उसकी ज़रूरत नहीं समझता तो उसका नतीजा उसकी हलाकत के सवार क्या होगा। इस वक्त मुसलमान असलमना में तो बेशक दाखिल हैं, मगर आमन्ना की जैल में नहीं, और ये उस वक्त होता है जब एक नूर साथ हो। गरज ये वो बातें हैं जिनके लिए मैं भेजा गया हूँ, इसलिए मेरे मामले में तकज़ीब के लिए जल्दी ना करो, बल्कि खुदा ताला से डरो और तौबा करो, क्योंकि तौबा करने वाले की अकल तेज़ होती है। फिर आपने ताउन के निशान की मिसाल दी है कि ताउन का निशान बहुत ख़तरनाक निशान है, और खुदा ताला ने उसके मुतलिक मुझ पर जो कलाम नाजिल किया है वो ये है कि इन्नल्लाह ला युगैरु मा बिकौमिन हत्ता युगैरु मा बिअन्फुसिहिम। ये खुदा ताला का कलाम है, और इस पर लानत है जो खुदा ताला पर इफ्तरा करे। खुदा ताला फरमाता है कि मेरे इरादे की इस वक्त तब्दीली होगी जब दिलों की तब्दीली होगी। बस खुदा ताला से डरो और उसके कहर से खौफ खाओ, कोई किसी का ज़िम्मेदार नहीं हो सकता। मामूली मुकदमा किसी पर हो तो अक्सर लोग वफा नहीं कर सकते, फिर आखिरत में क्या भरोसा रखते हो। जिसकी निस्बत फरमाया है यौमा यफिरुल मरो में नखी है, यानी उस दिन क़यामत वाले दिन इंसान भाई भाई से दूर हटेगा, भागेगा। फरमाया देखो जिस तरह जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल और किताब को मानने का दावा करके उसके अहकाम की तफसीलात मसलन नमाज रोज़ा हज ज़कात तकवा तहारत को बजा ना लावे और उन अहकाम को जो तज़किया नफ्स तर्क शर और हुसूल खैर के मुतल्लिक नाफ़िज़ हुए हैं छोड़ दे, वो मुसलमान कहलाने का मुस्तहिक नहीं है, और उस पर ईमान के ज़ेवर से आरास्ता होने का इतलाक़ सादिक नहीं आ सकता। इसी तरह से जो शख्स मसीह मौत को नहीं मानता या मानने की ज़रूरत नहीं समझता, वो भी हकीकत इस्लाम और गायत नबूवत और गरज़ रसालत से बेखबर महज है, और वो इस बात का हकदार नहीं है कि इसको सच्चा मुसलमान खुदा और उसके रसूल का सच्चा ताबेदार और फर्माबरदार कह सकें। क्योंकि जिस तरह से अल्लाह ताला ने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से कुरान शरीफ़ में अहकाम दिए हैं, उसी तरह से आखिरी ज़माने में एक आखिरी खलीफे के आने की पेशगोई भी बड़े ज़ोर से बयान फरमाई है, और उसके नाम मानने वाले और उससे इन्हराफ़ करने वालों का नाम फासिक रखा है। कुरान और हदीस के अल्फाज में फ़र्क, जो कि फ़र्क नहीं बल्कि बल्फाज दीगर कुरान शरीफ के अल्फाज की तफसीर है, सिर्फ ये है कि कुरान शरीफ में खलीफा का लफ्ज़ बोला गया है और हदीस में इसी खलीफा को खलीफा आखिरी को मसीह मौत के नाम से ताबीर किया गया है। बस कुरान शरीफ ने जिस शख्स के मबूस करने के मुतलिक वादे का लफ्ज़ बोला है और इस तरह से उस शख्स की बेसत को एक रंग की अजमत अता की है, वो मुसलमान कैसा है जो कहता है कि हमें उसके मानने की ज़रूरत ही क्या है। फिर आप फरमाते हैं ए नादान कौम, मैं तुम्हें किससे मुशाबे दूँ, तुम उन बदकिस्मतों से मुशाबे हो जिनके घर के करीब एक फयाज ने एक बाग लगाया और उसमें हर एक किस्म का फलदार दरख्त नसब किया और उसके अंदर एक शीरी नहर छोड़ दी जिसका पानी नहायत मीठा था, और उस बाग में बड़े बड़े सायादार दरख्त लगाए जो हज़ारों इंसानों को धूप से बचा सकते थे। तब उस कौम की उस फयाज ने दावत की जो धूप में चल रही थी और कोई साया न था और ना कोई फल था और ना पानी था, तब वो साये में बैठें और फल खाएं और पानी पिएं। लेकिन इस बदबخت कौम ने इस दावत को रद्द किया और उस धूप में शिद्दत गर्मी और प्यास और भूख से मर गए। इसलिए खुदा फरमाता है कि उनकी जगह मैं दूसरी कौम को लाऊंगा जो इन दरख्तों के ठंडे साए में बैठेगी और इन फलों को खाएगी और इस खुशगवार पानी को पिएगी। खुदा ने मिसाल के तौर पर कुरान शरीफ में खूब फरमाया कि ज़ुल्करनैन ने एक कौम को धूप में जलते हुए पाया और उनमें और आफ्ताब में
कोई ओट न थी और इस कौम ने ज़ुल्करनैन से कोई मदद न चाही, इसलिए वो उसी बला में मुब्तला रही। लेकिन ज़ुल्करनैन को एक दूसरी कौम मिली जिन्होंने ज़ुल्करनैन से दुश्मन से बचने के लिए मदद चाही, सो एक दीवार उनके लिए बनाई गई, इसलिए वो दुश्मन की दस्तबुर्द से बच गए। सो मैं सचमुच कहता हूँ कि कुरान शरीफ की आइंदा पेशगोई के मुताबिक वो ज़ुल्करनैन मैं हूँ जिसने हर एक कौम की सदी को पाया, और धूप में जलने वाले वो लोग हैं जिन्होंने मुसलमानों में से मुझे कबूल नहीं किया, और कीचड़ के चश्मे और तारीकी में बैठने वाले ईसाई हैं जिन्होंने आफ्ताब को नज़र उठाकर भी न देखा, और वो कौम जिनके लिए दीवार बनाई गई वो मेरी जमात है। मैं सच सच कहता हूँ कि वही हैं जिनका दीन दुश्मनों के दस्तबुर्द से बचेगा। हर एक बुनियाद जो सुस्त है उसको शिर्क और दहरियत खाती जाएगी, मगर इस जमात की बड़ी उम्र होगी और शैतान उन पर गालिब नहीं आएगा, और शैतानी ग्रोह उन पर गलबा नहीं करेगा। उनकी हुज्जत तलवार से ज़्यादा तेज़ और नेज़े से ज़्यादा अंदर घुसने वाली होगी, और वो क़यामत तक हर एक मज़हब पर गालिब आते रहेंगे। फरमाया, हाय अफसोस उन नादानों पर जिन्होंने मुझे शनाख्त नहीं किया। वो कैसी तीरा और तारीख आँखें थीं जो सच्चाई के नूर को देख न सकें। मैं उनको नज़र नहीं आ सकता क्योंकि तासुब ने उनकी आँखों को तारीख कर दिया। दिलों पर जंग है और आँखों पर पर्दे। अगर वो सच्ची तलाश में लग जाएं और अपने दिलों को कीने से पाक कर दें, दिन को रोज़े रखें और रातों को उठकर नमाजों में दुआएं करें और रोएं और नारे मारें, तो उम्मीद है कि खुदा करीम उन पर जाहिर कर दे कि मैं कौन हूँ। चाहिए कि खुदा से इस्तग़ना ज़ाती से डरें, खुदा के इस्तग़ना ज़ाती से डरें। अल्लाह ताला बड़ा गनी है, उसे डरें और अपनी फ़िक्र करें आकबत की। फरमाया, ऐ लोगों, खुदा की और खुदा के निशानों की तहकीर मत करो, और उससे गुनाहों की माफ़ी चाहो, और उसके सामने अपने गुनाहों के खौफ से फरोतनी करो। क्या तुम्हें उस कौम का अंजाम भूल गया जिन्होंने तुमसे पहले तकजीब की? खुदाए सदा दहिंदा की किताबों में तुम्हें बरी रखा गया है। बस अपने बद खतरात से खुदा ताला की तरफ पनाह ले जाओ अगर डरने वाले हो। एक एक होकर खड़े हो जाओ और अदावत करने वालों से परहेज़ करो। फिर फिक्र करो कि क्या तुम्हें वो सबूत नहीं दिए गए जो तुमसे पहले काफ़रों को दिए गए, और क्या तुम्हारे पास निशान नहीं आए? क्या तुम खुदा की तहकीर करने से हकीर और जलील नहीं हो चुके? क्या तुम्हारे ये तमाम कर्ज़दारों की तरह अदा नहीं किए गए? बस इस मोने में हकीकी की कसम है जिसने मुझे इस महल में वारिद किया और मेरी तस्दीक के लिए बांधा और खोला और मुझे औलाद दी, मेरे लिए दुश्मनों को हलाक किया, अपने निशानों में ईजाद और एदाम को दिखलाया, यानी बनाने और बिगाड़ने की जो दोनों तरह की निशान दिखाए, और मजहब के जलसे में पैदा करने का निशान दिखलाया। ये भी पेशगोई के मुताबिक वो जलसा जहाँ अब किताब पढ़ी गई थी, और गौसालिया मकतूल में मारने का निशान दिखलाया, और कौली निशान और फैली निशान देखने वालों के लिए दिखलाया, और खुदा ताला ने कसूफ और खसूफ तमाम को तुमको रमज़ान में दिखलाया, और मेरी बलागत के साथ तुमको मुलज़िम किया और मुझको कुरान सिखलाया। फरमाया, ए लोगो, मैं रब कदीर की तरफ से तुम्हारे पास आया हूँ, बस क्या तुम्हें कोई ऐसा आदमी है जो उस गयूर कबीर से खौफ करे, या गफलत के साथ हमसे गुजर जाओगे? और तुमने अपने मकरों को इंतहा तक पहुँचा दिया और शिकारियों की तरह हीलाबाजी में बड़ी देर लगाई, बस क्या तुमने बजुज़ खुजलान और महरूमी के कुछ और भी देखा? और क्या तुमने वो अमर पाया जिसको ढूँढा बग़ैर इसके के ईमान को ज़ाया करो? वो पाते हैं जिसको तुम ढूंढी, क्या पा ली तुमने ईमान, ताकि और उसके बगैर के ईमान भी ज़ाया ना हो तुम्हारा। बस ऐ मुसलमानों की औलाद, खुदा से डरो। क्या तुम नहीं देखते कि खुदा ने कैसे मेरी बात को पूरा किया और अपनी बख्शिश मेरे लिए बहुत दिखलाई? बस तुम्हें क्या हो गया कि खुदा के निशानों की तरफ मुँह नहीं करते और मेरे लिए मलामत के तीर पेकान पर रखते हो?
क्या तुमने अपने जोम का बुतलान नहीं देखा और अपने वहम की खता तुम पर ज़ाहिर नहीं हुई? बस इसके बाद मुज़म्मत के लिए खड़े मत हो और बाद आजमाइश के झूठ को मत तराशो और ज़ुबानों को बंद करो। अगर तुम मुत्तकी हो उस आदमी की तरह तौबा करो जो शर्मिंदा होता है और अपने अंजाम और बद आकबत से डरता है और खुदा तौबा करने वालों से प्यार करता है। अल्लाह ताला आमतुल मुस्लिमीन के दिल खोले, अल्लाह ताला की तकदीर को समझने वाले हों ये लोग, ता जिन हालात और मुश्किलात से गुज़र रहे हैं उनसे निजात पाएँ। आफात के जो झटके खुदा ताला लगा रहा है इनको, उसके इशारों को समझें और तकज़ीब और ज़ुल्मों से बाज आएँ। अल्लाह ताला हमें भी तौफीक अता फरमाए कि तकवा पर चलें और अपने कॉल ऑफ फेल को खुदा ताला की रज़ा के मुताबिक ढालने की कोशिश करें और दुनिया को तबाही से होशियार करते रहें हर वक्त। इस वक्त मैं दो वफ़ात अफ़गान का ज़िक्र भी करूँगा और इनके जनाजे भी होंगे नमाज के बाद जुमे की। पहला है मुकर्रम चौधरी महफूज़ुर रहमान साहब, जो 6 अप्रैल 2013 को 93 साल की उम्र में वफात पा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। चौधरी साहब ने FA पास करके हस्ती हिस्सानी की तारीख पर अपनी ज़िंदगी वक्फ की थी। ज़िंदगी वक्फ करने के बाद बतौर इंस्पेक्टर बैतुलमाल कादियान में काम करते रहे। हस्ती मसीह सालिस रहमतुल्लाह ताला जब सदर खुदाम अलहमदिया थे, आप पर बहुत एतमाद करते थे और 4 खुदाम के ग्रुप में जलसा दिल्ली के दौरान ख्वातीन के पंडाल की हिफाजत का मौका भी मिला आपको। कोई मशहूर वाक़या जमात की तारीख में इस मौके पर पथराव भी हुआ था जिसमें एक कारकुन मुकर्रम मुश्ताक बाजा से ज़ख्मी भी हो गए थे। ये हमारे मुरबी मिशनरी रहे हैं, मुबल्लिग रहे हैं स्विट्ज़रलैंड में। तकसीम हिंद के मौके पर तस्लीम मुसालिस के साथ आखिर वक्त तक कादियान की हिफाजत के लिए ठहरे रहे और सिर्फ 4 दिन पहले मुसालिस ने इनको वापस भिजवाया था, पाकिस्तान भिजवाया था। फिर आप TI कॉलेज लाहौर में बतौर अकाउंटेंट और हॉस्टल ट्यूटर काम करते रहे। फिर TI कॉलेज रबा में बतौर DP इंचार्ज लाइब्रेरी के तौर पर खिदमत की तौफीक पाई। रिटायरमेंट के बाद कुछ अर्सा खिलाफत लाइब्रेरी में भी काम किया, बसरा जहाँ अकेडमी में बतौर उस्ताद काम किया। इन्होंने बाद में फिर सर्विस के दौरान ही फिर BA भी किया, उसके बाद MA इस्लामियात भी किया। क्वालिफाइड DP भी थे, लाइब्रेरियन के तौर पर भी खिदमत की तौफीक पाई। 1953 के फसादात में असलीत मुजिसानी के कोयटा में क़्याम के दौरान सदर खुदाम अलहमदिया की तरफ से जिन खुदाम को हिफाजत के लिए भिजवाया गया उनमें से एक चौधरी साहब भी थे। और जमात की तरफ से 19 अफराद पर मुश्तमिल रवा भिजवाए जाने वाले, जब रवा की आबादी हुई है तो पहले जो 19 अफराद भिजवाए गए थे पहले ग्रुप में आप शामिल थे। खुदाम अलहमदिया में सेहत जिस्मानी के मौत में भी रहे हैं। वॉलीबॉल और टेनिस और फुटबॉल के बड़े अच्छे खिलाड़ी थे। चंदा जात में बाकायदा थे, अल्लाह ताला के फज़ल से मौसी भी थे और सब अपना हिसाब अपनी ज़िंदगी में साफ़ कर दिया था। तहरीक दीद और खुद का चंदा अपने वालदैन दादा और पुपियों वगैरह बल्कि अगली नस्लों में भी 2 पोतियों के बच्चों की तरफ से भी अदा किया करते थे। बड़े नवाजी तहजदगुज़ार, बड़े शरीफ नफ्स थे। रब्बा के ख़ास जो लोग हैं किरदारों में से एक थे। जो मर्जी इनको कोई कहते कभी इन्होंने मैंने नहीं देखा कि आगे से जवाब दिया हो, खामोशी से और हंसते हुए हर बात को सुनते। इंतहाई शरीफ नफ्स, दरवेश खामोश तबल इंसान थे। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए। यहाँ के हमारे जो सदर अंसारुल्लाह हैं चौधरी वसीम साहब, इनके बेटे हैं बड़े। दूसरा जनाजा जो है जिक्र वो मुकर्रमा कैसरा बेगम साहिबा एलिया मुकर्रम मिर्ज़ा अज़हर अहमद साहिब हैं, जो ये इनकी वफ़ात हुई है 13 अप्रैल को। तकरीबन 70 साल इनकी उम्र थी। हज़रत मसीह सानी रज़ी अल्लाह अन्हो और हज़रत उम्मे नासर रज़ी अल्लाह अन्हा की बहू थी ये। इनको कैंसर एकदम फैल गया और इसकी वजह से इनकी वफ़ात हुई। बड़े उमदा अखलाक की मालिक थी।
बड़ी हंसमुख मिलनसार, खिलाफत से बड़ा ताल्लुक, ख़ास तौर पर मैंने नोट किया खिलाफत के बाद मुझसे बहुत ज़्यादा ताल्लुक बढ़ गया इनका। माली कुर्बानियों में भी कुछ लेती थी हिस्सा और गरीबों की बहुत ज़्यादा हमदर्द थी। इनके बाद गरीब रिश्तेदारों ने भी मुझे लिखा या कम माली कशाइश वाले रिश्तेदारों ने कि हमेशा हमारा ख्याल रखा और उनको इज़्ज़त दी, एहतराम किया, ज़रूरतमंदों और मुस्तहकीन के खामोशी के साथ मदद किया करती थी, मुलाज़मों का बल्कि उनके रिश्तेदारों का भी ख्याल रखती थी। जलसे के दिनों में मेहमान नवाजी बहुत किया करती थी मेहमानों की। आपके वालिद हज़रत सईद अहमद ख़ान साहब थे और दादा मुकर्रम कर्नल औसाफ अली ख़ान साहब जो हज़रत नवाब मोहम्मद अली ख़ान साहब के खालाजाद भाई थे। और मरहूमा अब्दुल मजीद ख़ान साहब सहाबी हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की निवासी और हज़रत ख़ान मोहम्मद ख़ान साहब कपूरथलवी की पड़निवासी थी। आपके वालिद साहब ने पहले बैत की और बाद में आपके दादा ने। आपके वालिद साहब से पूछने पर कि आप क्योंकि अहमदीद कबूल कर ली पहले तो बड़े लह के शेर मिसरा पढ़ा करते थे कि पसंद आया हमें यह दीन, हम ईमान ले आए। इनके जो पड़नाना थे हज़रत ख़ान मोहम्मद ख़ान साहब, वो हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के बहुत पुराने सहाबा में से थे और यकम जनवरी 1904 को उनकी वफ़ात हुई है तो दूसरे दिन हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम मस्जिद में तशरीफ़ लाए नमाज के वक्त और फरमाया कि आज मुझे इल्हाम हुआ है कि अहले बैत में से किसी शख्स की वफ़ात हुई है। तो गालिबन हज़रत मसीह अव्वल ने कहा कि हजूर के अहले बैत तो खुदा तआला के सब खैरियत से हैं, तो फिर ये इल्हाम किस शख्स के बारे में है? आपने फरमाया कि ख़ान मोहम्मद ख़ान साहब कपूरथलवी कल फौत हो गए हैं, ये इल्हाम मुझे उन्हीं के मुतल्लिक हुआ है। वह खुदा ताला ने इल्हाम में उन्हें अहले बैत में से करार दिया। फिर इनके बारे में ये भी इल्हाम था कि इनसे इनकी औलाद से नरम सलूक किया जाएगा। इतफ़ाक़ से मैं स्पेन में तज़किरा किसी और मकसद के लिए देख रहा था तो ये इल्हामात ही मेरे नज़र के सामने से गुज़रे। ये दो इल्हामात हैं, जो एक तो वफ़ात की खबर थी, दूसरे ये अहले बैत से नरम सलूक किया जाए, इनकी औलाद से नरम सलूक किया जाएगा, ये भी अल्लाह ताला के फ़ज़ल से बड़ी शान से पूरा होगा। इनके जो ख़ान मोहम्मद ख़ान साहब के बेटे थे मुकर्रमा कैसरा बेगम साहिबा के नाना, ये रियासत कपूरथला में इन्होंने मुलाजमत के लिए दरख्वास्त दी थी और काफ़ी कंपटीशन था और अफसर बगी खाना के लिए उनको बनाया गया और फिर वो वहाँ से तरक्की करते करते डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के अहदे से रिटायर हुए। बहरहाल अल्लाह ताला ने इनको अहले बैत में से करार दिया हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के और फिर इनकी नवासी और नवासी हुस्लीहुन हिसानी की बहू भी बनी। अल्लाह ताला इनके मखलूक का सलूक फरमाए और दर्जात बुलंद फरमाए और इनके बच्चों को भी नेकियों की तौफीक दे और जमात और खिलाफत से वाबस्ता रखे। इनके खामद मुकर्रम मिर्ज़ा अज़हर अहमद साहब को भी सदमा बर्दाश्त करने की तौफीक दे और सेहत उम्र दे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.